दोस्तों कैप्टन सौंदर्य शर्मा और अर्चना गौतम मिलकर टीना को किचन से बाहर निकालने की प्लानिंग कर रहे होते हैं, क्योंकि सौंदर्य कैप्टन बनी हुई है तो उनके हाथ में ये राइट्स है कि वो किसको कौन सा काम दे सकती है। इस पर अर्चना कहती है कि टीना मुझे किचन में नहीं चाहिए, तो उसे बाहर का झाड़ू पोछा का काम दे, मैं उसे किचन में नहीं देख सकती। तो इस पर सौंदर्य कहती है कि मैं उसे डायरेक्टली नहीं कहूंगी कि वो किचन का काम ना करे, मैं उसे किचन का काम दूंगी। अगर उसने किचन के काम में कोई आनाकानी की या कोई मिस्टेक की तो मैं उसे निकाल कर बाहर झाड़ू पोछा का काम दे दूंगी और इससे वो वहां से किचन से निकल जाएगी। तो दोस्तों इन दोनों की प्लानिंग पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट में जरूर बताइए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।